पहुंचने वाले हैं। विश्व शांति का हनुमान जी शनिदेव भोलेनाथ है। हर हर नहीं खा कुछ हो बाबा शंख कनक नहीं खे। कुछ नहीं खे दूसरा पानी मतलब हर हर महादेव। पहुंच गए बौद्ध स्तूप। ये जाने के लिए ऊपर बनाया गया है। पूरे विश्व से मैं शंखनाद करके ऐलान करता हूं कि मेरे माँ बहन बेटी एक है, उनके महानता और ममता को समझें और कभी भी माँ के साथ खिलवाड़ न करें। पुरुष प्रकार प्राकृत हैं और माँ हमारी जननी है। माता बहन बेटी ही हमारे जीवन के संस्कार सभ्यता संस्कृति के संचालक हैं। आप सभी लोग हृदय में उनको वास करें और बेटी को माँ और पत्नी को माँ के स्वरूप और माँ को भी माँ के स्वरूप ही समझें। ये हमारे संस्कार को समझें। ये हमारे शिव पार्वती का संस्कार है, जिनको आदि गुरु आदि देव महादेव के रूप में जाना जाता है। हर हर महादेव।